तो भाई लोग अभी छुट्टी हो गया तो घर पे जा रहा हूँ और बस हो रहा बात करते हैं, ठीक है। बात करते करते निकलते, एक सेकंड थोड़ा पार्किंग से निकाल देते हैं। क्या है बोले तो मेरा चेन से प्रॉब्लम आ रहा था, साउंड आ रहा था, है ना। तो मैंने शोरूम तो नहीं गया, वही लोकल में दिखाया तो चेन लूज हो गया तुम्हारा और चेन भी थोड़ा गंदा है बोल के मुझे बोला। एंड मैंने उसने गाड़ी का चेन है ना वो भी साफ़ कर दिया, टाइट कर दिया। एंड वो चेन क्लीनर मैंने मोटोल का लिया था, 250 उसका प्राइस पड़ा था। तो वो लेके मैंने करीबन 430 को डाला चेन स्प्रे और अच्छा से चेन को भी साफ़ करके 2 बार किया। एंड उसके बाद मैं आया, घर से निकला 7 o'clock को। तो उस टाइम तो मुझे उतना फील नहीं हो रहा था कि चेन से, लेकिन अभी आधा घंटा 1 घंटा आगे यहाँ पर निकला था तो गाड़ी को लेके पहले चेक करने के लिए, और फिर से वो प्रॉब्लम आ रहा है नीचे से। पता नहीं चेन से कि क्या है, उसने तो चेन का ही प्रॉब्लम बोल के टाइट कर दिया। अब नहीं आता तुम्हारा साउंड बोल के बोला था, लेकिन अभी आ रहा है। जैसे कि मेरा गाड़ी को 15 के अंदर जब भी चलता है एन गड्ढा सड्ढा ये सब चीज़ रहता ना, ये टाइम में थोड़ा प्रॉब्लम आ रहा है। अब क्या चीज़ है वो तो गाड़ी को जब मैं सर्विस सेंटर में डालूँगा तभी मालूम पड़ेगा, नहीं तो अभी तक तो कुछ आइडिया नहीं है। एक्सीलेटर का प्रॉब्लम है कि क्लच पेड तो अच्छा ही है, बाकी में कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है। बस वही साउंड आ रहा है जैक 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 करके। तो उसी को कल दिखाऊंगा मैं एंड आप लोग को भी डाल देता हूँ, क्योंकि आप लोग को जिसके पास भी MT-15 है उन लोग को भी पता चले कि गाड़ी में जब ऐसा साउंड आता है तो क्या है प्रॉब्लम, है ना। सुने तो नीचे से ही आता है, जो हमारा क्लच का प्लेट स्पाइरल है ना उसके नीचे से आ रहा है। एंड चेन भी टाइट किया और चेन भी साफ़ किया और फिर भी साउंड आना बंद नहीं हो रहा है। तो अभी मेरा दिमाग पूरा ख़राब हुआ है। ऑलरेडी मेरा 550 रुपये चले गया आज इसी चक्कर में। तो कल देखूँगा, कल कोई सा भी दिन हो मैं लेके जाऊँगा ये, और उस टाइम में आप लोग को दिखा देता हूँ और सुना भी देता हूँ कि क्या साउंड है, ये क्या प्रॉब्लम है बोल के, ठीक है। तो बने रहिए मेरे साथ चैनल में एंड शॉर्ट वीडियो या तो लॉन्ग वीडियो बना के ही डाल देता हूँ आपको। ये देखो अभी भी साउंड आ रहा है, गड़ा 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 करके साउंड आ दे रहा। तो और उतना ही है। और कल मैं अगर शोरूम को गया बनाने के लिए तो मैं ज़रूर वीडियो बना के डाल देता हूँ, और आप लोग को भी शायद इस पॉसिबल तो मैं आप लोग को वो साउंड भी सुना के दिखाता हूँ कि क्या क्या है वो साउंड का प्रॉब्लम। ओके गाइस, चलो आज के लिए इतना ही। मुँह है ज़्यादा बोलने का भी मन नहीं करता है, गाड़ी का वैसे प्रॉब्लम हुआ है तो थोड़ा सैड फील कर रहा हूँ, है ना, क्योंकि अच्छा नहीं लगता यार गाड़ी में से ऐसा वैसा साउंड निकले तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। अगर मैं शोरूम को जाऊंगा, लेकिन कल पता नहीं कौन सा दिन जाऊंगा, जिस दिन भी जाऊंगा आप लोग को बना के दिखा के डाल देता हूँ वीडियो। ओके गाइस, और आप चीज़ का भी कुछ प्रॉब्लम ऐसा हो रहा है तो मेरे को भी शेयर कर सकते हो, ताकि मेरे को पता चले क्या है एक्चुअल प्रॉब्लम बोले, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, सी यू, गुड नाइट एंड सेफ ड्राइव। तो गाइस अभी गाड़ी बना के लेके आया, जो मेरा प्रॉब्लम दे रहा था साउंड, वो आज मैं आप लोग को बता देता हूँ क्या है बोल के। जस्ट शोरूम से आया हूँ रूम पे, तो अभी आप लोग को दिखा देता है कि आगे से और वहाँ पीछे से लग रहा था, लेकिन यही एक ही सॉल्यूशन है। तो देखा था आपको यहाँ पर, है ना, यहाँ से दिक्कत हो गया था शुरू, और यहाँ भी आता था साउंड और इधर भी आता था। तो प्रॉब्लम यही था। तो इतने बार स्पीड ब्रेकर में बहुत गंदा साउंड आ गया, बैक करने यहाँ से, तो अभी वो ठीक हो गया। एंड
यही वाला चेंज किया हम लोग ने। कौन सेट? यही वाला सेट पूरा चेंज किया। इसका पड़ा मुझे 1200। एंड अभी देख सकते हो गाड़ी मक्खन। अभी मैं चला के भी दिखाया। अभी शाम को ड्यूटी जाता हूँ ना, तब तो दिखा लेता हूँ आपको कि क्या है कैसा है। ठीक है, देख सकते हो गाड़ी पूरा चिकना बना दिया मेरा। यही वाला है, देखो। ठीक है, और फिर गाड़ी को पहले बारिश हो गया था तो गाड़ी पूरा भीग गया है, ये देख सकते हो आप लोग, है ना, कुछ ज़्यादा ही भीग गया। आज दिन में जाके गाड़ी को लेके आया और वही आप सब लोग को मालूम है कि साउंड का वजह से प्रॉब्लम से मैंने गाड़ी को सर्विसिंग में दिया था। सर्विसिंग नहीं, सर्विस सेंटर में दिया था। तो अभी देखेंगे, ट्रायल करेंगे कैसा हो गया गाड़ी, ठीक सच में ठीक हुआ कि नहीं हुआ। जितना गाड़ी उधर से रूम तक लेके आया था तब तक तो कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं आया था, है ना, शायद। और क्या क्या चेंज किया और क्या मेंटेन किया वो भी आपको सबको मैं बता दूंगा। शायद रात के ब्लॉक में बना देता हूँ मैं, क्योंकि अभी ट्रैफिक बहुत रहता ना, तो ट्रैफिक में ये सब चीज़ बात करने का फ़ायदा भी नहीं है। और रात में थोड़ा रोड भी खाली रहता और वो टाइम में बात करेंगे। और ये गाड़ी कहीं को क्या कर रहा है यार, इन लोगों का कुछ काम नहीं रहता, इसीलिए क्या क्या करते रहते यार। क्या कर रहे हैं, कभी इधर का इंडिकेटर जला रहा, कभी उधर का। भांडो साला। उड़ीसा में है गाली, तो हमको उड़ीसा भी आता। कैसा लगा मेरा मजाक? गाड़ी तो सच में मज़ा आ रहा है यार, बहुत डिस्टर्ब कर रहा था ना। अरे 2-3 दिन से दिमाग खराब हो गया था यार। यहाँ से साउंड, वहाँ से नीचे से साउंड, क्या क्या नहीं किया मैंने यार। गया उसने बाहर दिखाया था ना मैंने, वो बोल रहा था चेन लूज होने की वजह से ऐसा हो गया। उसको भी ज़्यादा कुछ नहीं आता यार, चेन की वजह से ऐसा हो रहा है बोल के चेन टाइट किया। फिर बोला मुझे जैसे वॉश, गाड़ी को जाके वॉश कराओ, उसके बाद चेन स्प्रे मारो बोल के बोला। नहीं तो फिर तुमको तुम्हारा बात में फिर से वही साउंड है ना जो आता था, वो साउंड फिर आना शुरू हो जाएगा बोल के बोला। किया, सेम किया। तो 250 का चेन क्लीनर मोटल का, एंड जो उसका चार्ज था 50 रुपये, हो गया 300। एंड किस चीज़ में, गाड़ी वॉशिंग का 150, वो तो कितना 450। तो फिर गाइस बेकार में 450 चला गया मेरा। मैं चुपचाप में शोरूम में जाता होगा ना तो वो 450 इधर कवर हो जाता था। तो आज मैं दे के आया 2800 सर्विस सेंटर में लगा मेरा। तो वहाँ पर थोड़ा कवर होता, ऑलमोस्ट 3500 मेरा चले गया यार। लेकिन जो मैंने 2800 शोरूम में दिया वो एकदम वैल्यू फॉर मनी है ना। वो जो 450-500 मेरा चला गया वो वैल्यू फॉर मनी नहीं है यार, वो बेकार में पैसा वेस्ट हो गया मेरा। मेरे गुस्सा आता है यार। मैं अभी वहाँ पर कभी नहीं जाता। मैं अगर कुछ भी प्रॉब्लम होगा तो मैं सीधा जाऊँगा शोरूम को, यानी कि सर्विस सेंटर, यहाँ सर्विस सेंटर में ही जाऊँगा। तो बेकार में बाहर दिखाने के चक्कर में मेरा पैसा भी चले गया यार हवा में। बहन तो कुछ भी नहीं हुआ। ये गाड़ी भी कैसा स्लो, ये रन किधर से आता रे मादर चोर। तो कभी नहीं ले बाहर दिखाएंगे, जाएंगे, कुछ भी प्रॉब्लम हो छोटा बड़ा सर्विस सेंटर ही जाएंगे भाई। आप लोग भी थोड़ा ध्यान में रखो, बाहर मत दो।
गाड़ी को। अगर अपना गाड़ी आपको प्यार है गाड़ी से तो सर्विस सेंटर ही लेके जाओ, भले ही पैसा थोड़ा ज़्यादा लगता, लेकिन भाई गाड़ी तो एकदम यार, जो बीमार है ना वही काम होता। बाहर क्या होता, हवेबाजी में कर देते। मेरा वही सीन हुआ ना कल, आज नहीं, आज कल तो मैं गाड़ी को दिया था, कल से भी परसों से भी आगे का दिन में, और इसलिए बुरा लगता है यार। ये ट्रैफिक पुलिस तो पूरा फ़ोन में बात कर रहा है, क्या हो गया। ये दिक्कत भी नहीं आता था मेरा, क्या हुआ, मैं बीबी को छोड़ने के लिए, उसको ड्यूटी में छोड़ने के लिए मैं गया। आने के टाइम में रास्ते में गड्ढा था, लेकिन वो दिखाई नहीं देता था, दूर से थोड़ा स्लेब वाला टाइप का ऐसा वाला था, तो दिखाई नहीं दे रहा था ना। तो मैं भी वही 35-40 की स्पीड में था, तो गए तो सीधा सामने गड्ढा आ गया। क्या करूँ, ब्रेक मारा, लेकिन गड्ढे में जाके आगे का भी गिर गए गाड़ी से। मैं गिरा नहीं, गाड़ी भी गिरा नहीं, लेकिन गाड़ी है ना सीधा वो गड्ढे में जाके खुदा के फिर पीछे वाला भी गया। तो इसीलिए मेरे पीछे दोनों का नुकसान हो गया ना, पीछे का भी, पीछे का सस्पेंशन डाला मैं, न्यू डाला, एंड आगे का ये देखो कौन सेट चले गया। तो थोड़ा ध्यान से गाइस, एंड पैसा बहुत खा रहा है यार मेरा, ये 2-3 महीना मेरा अच्छा नहीं जा रहा। होप सो अब कुछ भी नहीं होगा 1-1.5 साल तक, क्योंकि बाकी सब ठीक ही है, बस यही प्रॉब्लम दिक्कत दे रहा था, ये भी हो गया शायद। अब 2-2.5 साल तो आराम से कुछ भी दिक्कत नहीं देगा, और बस सर्विस कराओ आओ, जनरल सर्विस है ना, कराओ आओ आ जाओ, बस उतना ही। कुछ तो साइड ही ना देखो यार, साइड देख रहे भाई। ये क्या हुआ, इधर चेकिंग चल रहा है क्या? ये तो यही वही सही रुका है। ये बारिश हो रहा बोल रहा था, कहीं किधर है बारिश, मेरे को तो दिख नहीं रहा बारिश भाई। बारिश तो हुआ है, लेकिन दूसरे छोर से बारिश हुआ है। इधर शायद चेकिंग चल रहा था, अभी नहीं है। बारिश तो जबरदस्त हुआ है इधर भी, देखो आज कोई टेंशन नहीं है, आज मैं पूरा रेनकोट लेके आया हूँ। कल भीग गया था ना, यही टाइम में भीग गया था कल में, उतना ज़्यादा भी नहीं भीगा, फिर भी भीगा तो था, और ठंडा ठंडा लग रहा था ड्यूटी में पहुँचने के बाद। तो कल का जैसा होगा, दिन भर देखो कितना धूप, तेज धूप था, अभी पूरा ठंडा है, बारिश हो रहा है। तो वेदर का चेंज ऐसा होता तो, और वो है ना तबीयत पूरा ख़राब हो रहा है, सर्दी बुखार जुकाम ये सब चीज़। दिन भर धूप में सेक रहे, और जैसे रात होता, उसके बाद बारिश धड़ाधड़ शुरू और ठंडा। चलो अपना भी तो आ गया, ये लोग रनिंग कर रहे हैं, क्या है भाई लोग, अच्छा है, फिजिकल फिटनेस के लिए अच्छा है। 7 मिनट में ही पहुंच गया मैं तो। GT किसका है? एक मिनट डाल दो रॉक को। ये है ना बहुत चलो गाइस, शाम को मिलते हैं, ठीक है, रात को, शाम को नहीं, रात को, रात को बता देता हूँ क्या क्या हुआ क्या क्या नहीं हुआ, मैं सब आपको रात में डिटेल में बता देता हूँ, ठीक है। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, मिलते हैं रात में।